Assalamu alaikum dear students, hope so you are fine. It's your math summer task. First you have to write date 5 July 2024, then day Friday, and your activity is write the number in words. So you have to write number in words like O-N-E 1, okay, and then 2. On this way you have to write. Your second page is also write the number in words 3, then 4. Assalamu alaikum students, hope you are fine. Today's our page is 12. Our activity is CVC words. First of all, write date and day. Date is 4 July 2024. Day is Thursday. Our topic is UN unsound. BUN bun. GUN gun. SUN sun. FUN fun. RUN run. Again, BUN bun. GUN gun. SUN sun. FUN fun. RUN run. You also write here. Do practice on rough registers and learn it also. Okay, thank you. Allah Hafiz. Assalamu alaikum dear students, hope so you are fine and enjoying your summer vacations. Okay, it's your math summer task. First you have to write date 4 July 2024, then day Thursday, and your topic is few and many. And there is activity color few blue, many red. Means you have to do color in few, you have to do color blue, and in many you have to do red color. Blue and red color you have to do. Okay, then your second page is number sequence. There is it's counting, but you have to write in sequence like 31, 32, then 33. Okay, in this way you have to write counting in rough registers. Thank you. Assalamu alaikum students, how are you? Today's our topic is CVC words. Sound of in, IN, in. First of all, mention the date 3 July 2024, day Wednesday, page number 10. Page number 10, topic is IN in sound. BIN bin, PIN pin, TIN tin, WIN win, FIN fin. Okay, now, BIN bin, FIN fin, PIN pin. It's not a pen, okay? PIN pin, TIN tin, WIN win. Now, page number 11. Topic is AT at sounds. CAT cat, DAT dad, PAT pad, HAT hat, NAT net, FAT fat. Okay. COT, this sound is OT ot. Okay. COT ot, DOT dot, HOT hot, NOT not, POT pot. And do this work and also learn it. Okay, take care of yourself. Allah Hafiz. Assalamu alaikum dear students, hope so you are fine. Okay, it's your math summer task. First you have to write date 2 July 2024, then day Tuesday, and your topic is missing numbers. Activity complete the number sequence. Okay, and your second page is topic sorting, so do sorting of 2. Okay, and third one, activity 2, circle the smaller number. You have to do practice and rough registers also here. Thank you. Assalamu alaikum, umeed karti hoon ki aap sab khairiyat se honge. आज का हमारा काम देखें. सबसे पहले आप लोग सफ़े के ऊपर आज की तारीख लिखें और इसकी बाएं साइड पे आज की दिन लिखें. आज दिन है
तस्वीर, उसके बाद आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पे लिखी हुई हैं आदिश काल। सबसे पहले बे के ख़ानदान की आदिश काल के साथ अलिफ को जोड़ेंगे, उसके बाद हम जीम के ख़ानदान के साथ अलिफ को जोड़ेंगे और फिर दाल के ख़ानदान के साथ। और इसी काम को आपने बार बार रिवाइज भी करना है और रफ रजिस्टर पे प्रैक्टिस भी करनी है। तो कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स, होप यू आर फाइन। ओके, टुडे आवर टॉपिक इज ATAD साउंड CVC वर्ड्स। फर्स्ट ऑफ ऑल मेंशन द डेट एंड डे। डेट इज 1 July 2024 एंड व्हाट इज द डे? मंडे। ओके, साउंड ATAD वर्ड्स CAT कैट, HAT हैट, MAT मैट, BAT बैट, RAT रैट, FAT फैट। नाउ डू प्रैक्टिस ऑफ ऑल दिस वर्क। नाउ नेक्स्ट पेज इज पेज नंबर 9, मेंशन डेट एंड डे। हियर आवर एक्टिविटीज CVC वर्ड्स, टॉपिक इज एंड साउंड्स, EN एंड साउंड्स। ओके, HEN हैन, MEN मैन, PEN पैन, DEN डैन, TEN डैन। ओके, डू लाइक दिस, डू प्रैक्टिस ऑफ ऑल दिस वर्क ऑन रफ रजिस्टर एंड लर्न इट। ओके, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर ऑफ़ योर सेल्फ्स। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैथ 7 टास्क। फर्स्ट यू हैव टू राइट डेट 28 June 2024, दैन डे फ्राइडे, एंड योर टॉपिक इज 40 to 50 काउंटिंग। यू हैव टू डू प्रैक्टिस इन रफ रजिस्टर्स। And your second page is activity write 0 to 50. You have to do practice 0 to 50. Thank you. अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको पता है कि एक हफ्ते में जितना काम हमने किया है, अब हम उसका टेस्ट लेंगे। और ये आपको नज़र आ रहा है हरूफ तहजी। एक तो आपने इसका टेस्ट देना है घर में कोई शीट लेके, और दूसरा टेस्ट आपने आदिश काल का देना है घर में कोई अच्छी सी शीट लेके, और फिर आपने मुझे उसकी पिक्स भेजनी है। मंडे को फिर मैं आपका टेस्ट चेक करूँगी। तो कल मंडे तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल? डू यू नो दैट व्हाट वी आर लर्निंग टुडे? Today we are learning about sky letters, grass letters and root letters. There are 26 letters in alphabets. The formation of letters are always consist of 4 lines. Now we do page number 5. There is a topic grass letters. There are 14 grass letters. How many grass letters are there? 14. A, C, E, I, M, N, O, R, S, U, V, W, X, Z. The formation of grass letters start from second line and end on third line. Now we do page number 6, sky letters. Our topic is sky letter. Sky letters, there are 7 sky letters. Sky letters start from first line and ends on third line. There are 7 sky letters: B, D, F, H, K, L, T. B, D, F, H, K, L, T. Okay, now page number 7. Page number 7, activities, root letters. How many root letters are there? 5. G, J, P, Q, Y. Again, G, J, P, Q, Y. Root letters are start from second line and ends on fourth line. Root letters are start from third line and ends on fourth line. Okay, now page number 7. Page number 7, our activities, root letters. How many root letters are there? 5. How many root letters are there? 5. Root letters are start from second line and ends on fourth line. How many root letters are there? 5. G, J, P, Q, Y. G, J, P, Q, Y. Do practice of all this work on rough register. Okay, take care of yourself. Allah Hafiz.
अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा अनवान है आदिशकाल। सफ़ा नंबर 2 पे देखें, आप लोगों को नज़र आ रही हैं। सबसे पहले आप लोग आज की डेट मेंशन करें पेज के ऊपर, उसके बाद आज का दिन लिखें। आज डेट है 27 जून 2024 और दिन है जुमेरात। उसके बाद हम लोग अपने अनवान की तरफ चलते हैं। आज का हमारा अनवान है आदि अशकाल, हम इन्हें छोटी अशकाल भी कह सकते हैं। सबसे पहले आप देखें, यहाँ पे आपको बे के खानदान की आदि अशकाल नज़र आएंगी। जैसे हमने हरूफ तहजी पढ़ी थी बे का खानदान, अब देखें उसकी आदि अशकाल हैं बे, पे, ते, टे और से की आदि अशकाल हैं। उसके बाद जीम के खानदान की आदि अशकाल शुरू हो रही हैं। सबसे पहले हैं जीम की आदि शक्ल, चे की आदि शक्ल, ए की आदि शक्ल और खे की आदि शक्ल। उसके बाद देखें आप, दाल डाल जाल की आदि अशकाल नहीं होती, रे डे जे ये की भी आदि अशकाल नहीं होती। उसके बाद आपको नज़र आएंगी सीन शीन की आदि शक्ल, स्वाद स्वाद की आदि शक्ल और उसके बाद तोय जोय की आदि शक्ल नहीं होती। उसके बाद देखें आपको नज़र आएगी आयन गायन, उसके बाद फे की आदि शक्ल, काफ की आदि शक्ल, कश वाले काफ की आदि शक्ल, गाफ की आदि शक्ल, लाम की आदि शक्ल, मीम की आदि शक्ल, नून की आदि शक्ल, वाव की आदि शक्ल नहीं होती। उसके बाद आपको नज़र आएगी हे की आदि शक्ल और फिर छोटी ये और बड़ी ये। जैसा कि हमारा काम कंप्लीट हो चुका है, अब हम इसी काम को बार बार अपने रफ रजिस्टर पर लिखेंगे और प्रैक्टिस करेंगे। तो कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स, होप यू आर फाइन। ओके, टुडेज़ आवर टॉपिक इज़ मिसिंग लेटर्स, पेज नंबर 3। फर्स्ट ऑफ ऑल राइट डेट एंड डे। ओके, डेट इज़ 26 जून 2024 एंड डे इज़ वेंसडे। राइट डाउन द मिसिंग लेटर्स। व्हाट कम्स आफ्टर ए, व्हाट कम्स आफ्टर ए, बी, देन सी, डी। ऊपर जो है वो आपके स्मॉल लेटर्स आ जाएंगे सी तक, एंड देन आप लोगों के कैपिटल लेटर्स आ जाएंगे। नाउ पेज नंबर 4, पेज नंबर 4 पे हमारी राइटिंग एक्टिविटी आ जाती है। ए टू जी आपने अल्फ़ाबेट्स लेटर्स लिख लेने हैं, ए टू जी। एक लाइन में आपने 4 लेटर्स लिखने हैं, ठीक है। उसी तरह से डेट भी मेंशन करनी है, डे भी मेंशन करना है, देन आप लोगों ने इसको राइट करना है। इसके बाद आप लोगों ने जब यहाँ पर लिख लेना है, उसके बाद आप लोगों ने रफ रजिस्टर पर इसकी प्रैक्टिस भी करनी है। ओके, टेक केयर ऑफ़ योर सेल्फ, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, होप सो यू आर फाइन। ओके, दिस इज़ योर मैथ समर टास्क। First of all, you have to do write date 26 June 2024, then day Wednesday, and your topic is counting. You have to do practice on rough register 20 to 39 counting, and your second page is activity write 0 to 39. So you have to do practice 0 to 39 in rough registers. अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स। जैसा कि आपको पता है कि आज से हमारे समर टास्क का आगाज़ हो चुका है और हमने अपना काम बहुत अच्छे से और बहुत खूबसूरत अंदाज में कंप्लीट करना है। सबसे पहले आप लोग सफ़ा नंबर 1 पे देखें, यहाँ पे आप आज की डेट डालें। आज डेट है 25 जून 2024। उसके बाद आप बाएँ साइड पर आज का दिन लिखें, आज दिन है मंगल। आज का हमारा अनवान है हरूफ तहजी, जैसा कि आपको सफ़ा नंबर 1 पे नज़र आ रहा है। सबसे पहले हम लिखेंगे अलिफ, अलिफ पूरा लाइन के ऊपर होता है। उसके बाद है अली मद्दा, अली मद्दा के बाद बे का ख़ानदान शुरू हो रहा है। जैसे कि आप जानते हैं कि बे के पूरे ख़ानदान की शक्लें आपस में मिलती हैं, बस नुक्तों का फ़र्क है। बे के नीचे 1 नुक्ता, पे के नीचे 3 नुक्ते, ते के ऊपर 2 नुक्ते, टे के ऊपर टोपी, से के ऊपर 3 नुक्ते। बे का खानदान ख़त्म हुआ, अब जीम का खानदान शुरू होता है। जीम के खानदान में देखें, इसमें भी शक्लें मिलती जुलती हैं, सिर्फ नुक्तों का फ़र्क है। सबसे पहले जीम है और जीम के अंदर 1 नुक्ता है। उसके बाद चे है, चे के अंदर 3 नुक्ते हैं, चे के बाद हे है, हे के ऊपर कोई नुक्ता नहीं। उसके बाद खे है, हे के ऊपर 1 नुक्ता है। उसके बाद दाल का खानदान शुरू हो रहा है, दाल, दाल के ऊपर कोई नुक्ता नहीं। उसके बाद डाल, डाल के ऊपर टोपी है और जाल, जाल के ऊपर 1 नुक्ता है। उसके बाद रे का खानदान शुरू हो रहा है,
इनकी भी शक्लें मिलती जुलती हैं, लेकिन इनमें नुक्तों का फ़र्क है। रे रे के ऊपर कोई नुक्ता नहीं, अड़े अड़े के सर पे टोपी है, जे जे के ऊपर एक नुक्ता है, आगे ये है और ये के ऊपर तीन नुक्ते हैं। अब देखें आगे सीन शीन है, सीन शीन की भी शक्लें मिलती जुलती हैं लेकिन इनमें नुक्तों का फ़र्क है। सीन सीन में कोई नुक्ता नहीं, आगे लिखेंगे शीन, शीन के ऊपर तीन नुक्ते हैं। अब देखें स्वाद स्वाद, स्वाद स्वाद भी हम शक्ल हैं लेकिन देखें स्वाद स्वाद लिखें, स्वाद के ऊपर कोई नुक्ता नहीं। अब देखें लिखें स्वाद स्वाद, स्वाद के ऊपर एक नुक्ता है। उसके बाद आगे चलते हैं तोए जोए, तोए जोए भी हम शक्ल हैं लेकिन तोए लिखें, तोए के ऊपर कोई नुक्ता नहीं और लिखें जोए, जोए के ऊपर एक नुक्ता है। आइन, आइन के ऊपर कोई नुक्ता नहीं और आइन लिखते हुए इस बात का बिल्कुल ध्यान रखना है कि आइन पहले लाइन के ऊपर से शुरू होता है, लाइन के नीचे आता है और फिर लाइन के ऊपर जाता है, यानी आधा लाइन के ऊपर और आधा लाइन के नीचे होता है। अब हम लिखेंगे गाइन, गाइन के ऊपर एक नुक्ता होता है। उसके बाद हम लिखेंगे फे, फे के ऊपर भी एक नुक्ता लिख डालेंगे। उसके बाद लिखेंगे काफ, काफ के ऊपर दो नुक्ते, काफ के बाद आएगा काफ और ये काफ कश वाला काफ है, इसके ऊपर एक कश होगी। उसके बाद हम लिखेंगे गाफ, गाफ के ऊपर दो कशे लगाएंगे। उसके बाद लिखेंगे लाम, लाम के बाद लिखेंगे मीम और मीम के बाद लिखेंगे नून, नून के बाद वाओ और वाओ लाइन के ऊपर आएगा। वाओ के बाद हम लिखेंगे हे, हे भी लाइन के ऊपर है। हे के बाद लिखेंगे हमज़ा, हमज़ा भी लाइन के ऊपर है। उसके बाद लिखेंगे छोटिये, छोटिये आधा लाइन से नीचे और आधा लाइन के ऊपर। उसके बाद हम लिखेंगे बढ़िए और बढ़िए लाइन के ऊपर है, उसके नीचे दो नुक्ते हैं। अब हम अपना काम कम्प्लीट कर चुके हैं और हम इसे अच्छे से रिवाइज करेंगे और कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, होप सो यू आर फाइन एंड एंजॉयिंग योर समर वेकेशंस। देयर इज़ योर मैथ समर टास्क। फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू राइट डेट 25 June 2024। डे इज़ ट्यूसडे एंड देन योर टॉपिक इज़ काउंटिंग। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू राइट 0 to 10 काउंटिंग। डू प्रैक्टिस इन रफ रजिस्टर्स। And your second page is write activities 0 to 19. Okay, so you also do practice 0 to 19 in rough registers and write this activity. Okay. Assalamualaikum students. उम्मीद है आप सब हैरियत से होंगे। आज से हम अपना समर टास्क स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है? आपका इंग्लिश का फर्स्ट पेज आ जाए, उस पर हैं आपके अल्फ़ाबेट्स, स्मॉल अल्फ़ाबेट लेटर्स आप लोगों ने लिखने हैं, ठीक है? सबसे पहले तो आप लोगों ने ऊपर डेट एंड डे मेंशन कर लेना है। आज डेट क्या है? 24 June 2024। उसके बाद आप लोगों को स्मॉल लेटर्स लिखे हुए नज़र आ रहे होंगे, ठीक है? डॉट्स के साथ जहाँ जहाँ डॉट्स लगे हैं वहाँ वहाँ आप लोगों ने स्मॉल लेटर्स लिख लेने हैं ऊपर से देख के, ठीक है? पेज वन करने के बाद आपने पेज टू पे आना है, उस पर कैपिटल लेटर्स हैं, ठीक है? उस पर भी इसी तरह आपने डेट एंड डे मेंशन करना है, उसके बाद आप लोगों ने कैपिटल लेटर्स लिख लेने हैं। और आप लोगों ने ये जो काम है इसको रफ रजिस्टर पे भी करना है, इसकी प्रैक्टिस भी करनी है, उसको लर्न भी करना है। ओके ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।